हेलो गाइस, मैं फिर आ गई हूँ। आज संडे है और मेरा कुछ खाने का मन कर रहा था तो सोचा कि कुछ बनाती हूँ। अभी मैंने आलू और ब्रेड लिए, उससे मैं कुछ बनाऊंगी और जो भी बनाऊंगी आपको बताऊंगी। हमारे पोटैटो बॉल्स बन गए हैं और हमने पापा को टेस्ट भी करवा दिए हैं और पापा ने बोला है कि बहुत टेस्टी बने हैं। अब मुझे नहीं पता कि कैसे बने हैं क्योंकि मैंने तो अभी तक टेस्ट करे नहीं है। पापा ने बोला है कि अच्छे बने, और अगर पापा ने बोला है कि अच्छे बने हैं तो इसका मतलब अच्छे ही बने होंगे। शुक्र है पापा ने तारीफ़ की, इसका मतलब मुझे खाना बनाना थोड़ा बहुत तो आता है। ओके गाइस, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।